आपके अच्छे दिन आए हो या नहीं, पर इन बिल्लियों के तो आ गए, क्योंकि प्रोजेक्ट टाइगर के 50 इयर्स कंप्लीट होने पे इंडिया ने इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस लॉन्च किया है, जिसमें जैगुआर, प्यूमा, लियोपार्ड, स्नो लियोपार्ड, लायन, टाइगर, चीता जैसे 7 बड़ी बड़ी बिल्लियों की कंजर्वेशन की बात कही गई है। लेकिन इंडिया में इनमें से सिर्फ 5 ही बिग कैट्स पाए जाते हैं। बाकी बचे 2 जैगुआर और प्यूमा अमेरिका के कुछ इलाकों में पाए जाते हैं। क्या आप ये बात जानते हैं कि इंडिया में टाइगर की पॉपुलेशन 2967 से बढ़कर 3167 हो गई है? अरे अब ये क्या हो रहा है?